हाँ जी, तो ये मेरी ग्रोसरी करके आ गए घर। अब मैं किचन में सेट करके आपको दिखाती हूँ मैंने क्या क्या ग्रोसरी की थी। और फ्रिज भी खाली हो गई है, रमज़ान के बाद बिल्कुल खाली होंगी फ्रिज। तो मैं यहाँ पर ग्रोसरी से जो फ्रिज की चीज़ें फ्रिज में सेट करके देन आपको दिखाऊंगी क्या मैंने सेट किया। फ्रीज़र की चीज़ें तो आई थिंक ऑलमोस्ट मैंने सेट कर ही दी थी, चिकन नगेट्स एंड ऑल दैट। तो अब फ्रिज की चीज़ें सेट करके आई विल शो यू जी। तो मैंने ग्रोसरी यहाँ पे सेट कर दी है। इतनी ज़्यादा की नहीं, इतनी ज़्यादा ग्रोसरी नहीं की, बस थोड़ी सी की है। तो समझ भी नहीं आ रहा था और जल्दी जल्दी भी करनी थी क्योंकि बच्चे गाड़ी में अकेले हस्बैंड के पास बैठे हुए थे। तो मैं बताती हूँ मैंने क्या क्या लिया। ये तो रोज़ की दही जो हम रोज़ यूज़ होती है तो वो है। वेजिटेबल्स में ये लिए मैंने, और वेजिटेबल्स में ये घिया कहते हैं इसको, घिया लिया, सलाद पत्ता लिया, और इसके अलावा वेजिटेबल में था बीटरूट्स लिए जूस बनाने के लिए। और इसके अलावा आई थिंक वेजिटेबल्स में मैंने और कुछ लिया, वेजिटेबल्स में और कुछ था भी नहीं इतना ख़ास। और ये मैंने लिए हैं फल्स, और ये अंगूर लिए, और ये कीवी लिया, और अवाकाडो लिया मैंने, और सलाद पत्ता लिया, टोमेटोस लिए, बस ये सब्ज़ी में ये लिए, और ऑरेंजेस फ्रूट्स में ये लिए। और उसके बाद मैंने लिप्टन येलो लेवल लिए, और विनरस लिए, ये मिसाला नट्स लिए, और ये वेजिटेबल फ्लेवर्स लिए। तो ये मैं अपने बेटे को खिलाऊँगी, और ये कभी कभी मैं और हस्बैंड खा लेते हैं। तो बस ये बेबी का मिल्क पाउडर, और मैक्रोनी ली है। बेबी को कभी नूडल्स देती हूँ, कभी मैक्रोनी देती हूँ। ओट्स लिए हैं, इसका नाश्ता बनता है बेबी के लिए भी और हस्बैंड के लिए भी। और ये भी उसके लिए स्ट्रॉबेरी मिल्क, पीता तो नहीं है मिल्क कोई भी, लेकिन बस मैं ट्राई करने के लिए लिया क्योंकि काश और आई विश स्टार्ट करते। बस जूस लिए और हनी लिया है, रेड किडनी बीन्स लिए हैं। इसकी मैंने रेसिपीज़ देखी थी एक चैनल पे, तो मुझे बहुत मज़े के लग रहे थे। मैंने कभी भी नहीं बनाई, कभी भी नहीं। तो मैंने उसकी रेसिपी देखी है, तो मैंने कहा चलिए अब मैं ट्राई करूँगी। उसके अलावा केचप है, देसी घी लिया हमने, देसी घी QBB का प्योर बटर घी यूज़ करते हैं यहाँ पे। और क्या लिया, जैम लिया मैंने, टिश्यू रोल लिए, यहाँ किचन में यूज़ करने के लिए चीनी ली है, और लिए है आटा। अलबिका का फ्रेश चक्की आटा यहाँ पे इस्तेमाल होता है, होते तो और भी कई किस्म के हैं, लेकिन मैं जब आई थी तो मैंने स्टार्टिंग में यही यूज़ किया था, तो मुझे शुरू से यही वाला अच्छा लगता है। नरम रोटी बनती है, अच्छी बनती है। और सनलाइट के 2 ऑयल लिए मैंने, और बस और क्या, वॉशिंग पाउडर लिया है। टूथपेस्ट छोटी सी इसलिए ली है क्योंकि बड़ी वाली ऑलरेडी 2 पड़ी हुई है, उसको क्या करता है इब्राहिम उठा उठा के खेलता है उनके साथ, टूथपेस्ट के साथ। तो उसने ख़राब कर दिए दोनों के दोनों टूथपेस्ट, उनके कैप्स गुम कर दिए और अंदर से ड्राई हो गई हैं। कंडीशनर लिया, शैम्पू ऑलरेडी थी पड़ी, और बाथ वॉश लिया, ब्लीच ली। बस इतनी सी मैंने ग्रोसरी की है। बाकी चिकन और दूसरी चीज़ें वो मैंने ऑलरेडी फ्रीज़र में रख दी हैं। और बस इतनी सी चीज़ें अभी मैं लेके आई हूँ। तो उसके बाद इंशाल्लाह अभी उसके अलावा मेरी दालें चावल आई थिंक मैंने पहले से लेके ली हुई थी, तो और मुझे कुछ चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ी। और जब जल्दी जल्दी इंसान करता है तो फिर ऐसी ही ग्रोसरी होती है थोड़ी सी। इसके अलावा आई थिंक इतना कुछ इस्तेमाल होता नहीं, हम 2 लोग होते हैं तो ज़्यादातर सब्ज़ी इस्तेमाल नहीं होती है। अभी मैंने इतनी सी सब्ज़ी ली है और ये हमारी 2 दफ़ा बन जाएगी। तो ये आई थिंक ये भी 2 दफ़ा बन जाएगी। इसी तरह आलू लिए, आलू के साथ बच्चा कह रहा था तो उसने मशीन के ऊपर रखे हुए थे। तो आलू लिए, प्याज लिए, और बाकी आई थिंक मुझे इतनी कोई ज़रूरत नहीं। मिसालें, दालें और चावल ऑलरेडी मेरे पास पड़े हुए थे, तो मैं बस अब जो फ्रिज में रखने वाली चीज़ें वो फ्रिज में रखती हूँ, और जो कैबिनेट में रखने वाली हैं वो कैबिनेट में रख के आपको दिखाती हूँ। तो मैंने ग्रोसरी के बाद फ्रिज सेट कर दी। जो फ्रिज में रखने वाली चीज़ें थी वो रख दी। यहाँ मैंने हरी मिर्ची वगैरह बड़ी और छोटी दोनों रख दी, और ये दोनों बस यूज़ करने होते तो नहीं रख दिया। बच्चे के किंडर जो है लॉलीपॉप पड़ा, तो यहाँ मैंने जैम रख दिया, हरी चटनी करना तो मैंने हरा जैम ले लिया, और यहाँ पे किडनी बीन्स रख दिए, हनी, और ये है टमाटो पिज़्ज़ा सॉस रख दी, ये है सोया सॉस, केचप, और ये भी पिज़्ज़ा सॉस है, केचप है, और ऑलिव्स है, मेयोनीज है, और अचार है। और वेजिटेबल बॉक्स में मैंने ऑरेंजेस रख दी, कीवी रख दिया, एवोकाडो रख दिया। यहाँ पे मैंने अंगूर प्लम रख दिया, और ये एक टोकरी थी इसमें वेजेस रख दिया, और ये
वाटरमेलन, और ये जो सबसे ऊपर वाला ये मेरा इन चीज़ों का यूज़ होता है, लाइक सालन जो चीज़ें बच जाती हैं वो दही, इसके नीचे खजूर पड़ी हुई है, यहाँ पर पड़ा हुआ है सालन जो तो बाहर निकला हुआ है, प्लीज़ इग्नोर इट। ओके, आटा है, मैंगो जूस पड़ा हुआ है बेबी का। तो ये मेरी हो गई फ्रिज सेट। और यहाँ पर मैंने फ्रीज़र को कुछ खास सेट नहीं किया, तो पहले से पड़ी हुई थी ये चीज़ पड़ा हुआ था, वो बस हो गया। टोमेटो मैंने यहाँ पर फ्रीज़र में रख दिया, क्योंकि फ्रिज में पहले तो जगह नहीं थी, और फ्रिज में जब मैं ज़्यादा लेके आती तो ये गल जाते हैं थोड़े से, तो मैंने यहाँ रख दिया। उसके बाद ये मैंने चिकन लेके आई थी फ्रेश, इनको कल वॉश करूँगी। और भी नगेट्स हैं, और ये मैंने बादाम के जूस के लिए वो बना के रखे हुए थे, क्यूब्स में नहीं थी, तो मैंने इसलिए बास्केट में डाल दी। इनको थोड़ा तोड़ के हम यूज़ कर लेते हैं। ऊपर आइसक्रीम पड़ी हुई है, तो बस ये मैंने यूज़ फ्रिज सेट कर दिया। और उसके अलावा जो मैंने चीज़ें रखी हुई मैं आपको दिखा। और उसके बाद जो डेली मेरा यूज़ की चीज़ें, बनाना, बेसन और चीज़ें मैंने फ्रिज के ऊपर बास्केट में रख दी है। जो ग्रोसरी थी वो मैंने आपको सही कर दी, जो खाली डिब्बे थे वो मैंने वैसे ही रख दी। किसी ने कुछ ना कुछ चीज़ें रखी हुई, ये वो है जो खुल चुके हैं, उनको मैंने यहाँ पर रखा, और बाकी सब कुछ पैक मैंने ऊपर ही रख दिए। नूडल्स रखे, मैकरोनी है, ओट्स है, चीनी है, और इसमें बादाम रखते हैं, और कॉफ़ी है, चाय की पत्ती, जूसेस मिल्क। तो ये मैंने यहाँ पे कैबिन में सेट कर दी है ग्रोसरी जो फ्रीज़र के अलावा की थी।